आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ ये अर्बन योग का हॉट एयर ब्रश। ये बहुत ही अच्छा है। अगर आपको भी ये चाहिए ना तो आप कम्युनिटी पोस्ट में लिंक है उससे जाके ले लेना। इसके साथ दो अटैचमेंट आई थी, एक एयर ब्रश वाली और एक ये ड्रायर वाली। इसमें अलग अलग हीट टेम्परेचर की सेटिंग है जो कि अच्छी बात है। मैंने पहले अपने बाल ड्राई करे और ये बहुत ही अच्छा इफेक्ट देता है। अच्छे खासे ब्लो ड्राई के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो, मल्टीपर्पज़ के लिए भी, मतलब लाइक हल्का फुल्का आपको नीचे नीचे कर्ल्स डालने हैं तो उसके लिए भी। सो अभी आप देख ही सकते हो मैंने इससे अपने बालों को करा है ड्राई। सो मेरे तरफ से तो बिग थम्स अप। अगर आपको भी चाहिए तो कम्युनिटी में जाके लिंक चेक करो। बाय गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, डू सब्सक्राइब फॉर मोर सच वीडियोज।